अगर आप भी ढूंढ रहे हैं ज्ञान की राह, तो शिवा तांडव स्तोत्रा में डूब जाइए। ये गॉड शिवा को समर्पित एक बहुत ही पवित्र स्तोत्र है जिसे रवाना ने लिखा था। इसमें शिवाजी के अलग अलग रूप और उनकी महिमा बताई गई है। जब भी आप इस स्तोत्र को सुनेंगे या गाएंगे, आपको एक डिवाइन पावर महसूस होगी। ये आपके माइंड को पीस देता है और आपके अंदर एक अलग ही एनर्जी भरता है। हर एक लेटर में स्प्रिंग है जो आपको शिवाजी के पास ले जाता है। एयूएम नमः शिवाय का चैंट आपको एक अलग ही वर्ल्ड में ले जाता है, जहां आपका सीधा कनेक्शन क्रिएशन के बेस से होता है। तो चलिए हम सब मिलकर इस स्तोत्र को अपने हार्ट से गाएं और शिवाजी का ब्लेसिंग पाएं। एयू नमः शिवाय।